बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट फहद अमीर और आप देख रहे हैं फहद अमीर असील फार्म। लें जी, आज एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। बड़ा मज़े का मौसम हुआ है, 2-3 दिन से बारिशें चल रही थी, आज धूप निकली है तो एक तोहफा आया हुआ था बड़ा बेहतरीन किस्म का। हमारे बड़े प्यारे और बड़े करीबी भाई होते हैं वकास भाई सरगोदा में, उनने जी 2 तोहफे भेजे हैं। पहला तोहफा तो ये, वैसे तो उनने 2 बोरियां भेजी थी, तो ये कुछ लेके आए हुए हैं यहाँ पे। हमने कहा जरा यहाँ पे भी बैठ के खाएंगे, माल्टे शाल्टे खाएंगे। तो सरगोदा से आए हैं जी माल्टे, तो वो महफूज भाई भी हमारे बैठ के खा रहे हैं। तो माल्टों की चल रही है जी पार्टी बड़ी बेहतरीन। जैसे सबको पता है पाकिस्तान में सबसे मशहूर है जी सरगोदे के माल्टे, तो वकास भाई ने पहले ही भेजे थे, अभी दोबारा ही भेजे हैं। तो बड़ा ही ना, अल्लाह खुश रखे वकास भाई को, बड़ा एंजॉय किया है। तो 2 तोहफे आए थे जी। पहला तोहफा तो हो गया ये। एक और भी चीज़ है बड़ी मज़ेदार किस्म की, बड़ी खूबसूरत और बड़ी ना डिफरेंट सी चीज़ आज आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ, जो वकास भाई ने भिजवाई है। तो लें जी, आए जी, वीडियो को डिले किए बगैर चलते हैं, लेकिन 1 मिनट रुक जाएं जी। चैनल को सब्सक्राइब तो अभी तक किया ही नहीं है, वो तो करना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक लाजमी है, बेल आइकन लाजमी प्रेस कर लिया करें। तो आए जी, चलते हैं आज के अपने बर्ड की तरफ। अच्छा जी, तो ये जी वकास भाई जो हैं हमारे, उनने जी ये बर्ड कुछ उनने इंपोर्ट किए थे। अंडे आए थे बेसिकली उनके पास ना, तो अंडों से आगे बच्चे निकले थे। बच्चे निकाल के उनने अपनी जो घर की उनकी होम ब्रीड थी उसके अंदर डाला डाला था ब्लड, उनका मतलब बेसिकली क्रॉस किए थे। तो उसके अंदर आगे वकास भाई के पास ये रिजल्ट बना है। बड़ी मजे की चीज है, बड़ी ही प्यारी चीज है। उनने ये तोहफा भेजा, उनने कहा जी ये मेरे पास रिजल्ट्स तैयार हुए हैं, तो आप भी इसका शौक करें। तो यार आप चीज देखें, माशाल्लाह से चौरस नलियां, खूबसूरत किस्म की, नर की भी मादी की भी, और इंतहाई मजबूत परिंदे माशाल्लाह से, इंतहाई बेहतरीन किस्म के परिंदे। अभी तो मोल्टिंग वगैरह भी बर्ड निकाल रहे हैं, दुमशुम अभी ये और निकालेगा। तो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए हैं। मतलब मजबूतियों में अगर आप बात करें तो हाथ बंदा डालता है ना परिंदे को, तो पता लगता है कि कोई चीज है, नर को भी और मादी को भी। माशाल्लाह से खूबसूरत भी काफी हैं। नर में आप देख सकते हैं बड़ा बड़ा ना क्लियरली सलेटा पर भी आ रहा है, और बड़े मुझे ना वैसे भी सलेटे पसंद आते हैं, बड़े खूबसूरत लगते हैं मुझे। और जिस तरह से इसकी टेल का स्ट्रक्चर है और सब कुछ है। फिर इसको मैंने तपा के चेक किया है, आए आए हुए तो 4-5 दिन 6 दिन हो गए हैं मेरे पास। इसको मैंने तपा के चेक किया, क्या तपा है यार ये परिंदा माशाल्लाह से। मतलब इतनी इसमें मजबूतियां, इंतहा की मजबूतियां, और बहुत ही ज्यादा चालाक है। तो ये है कि बड़ा ही ना एक इंटरेस्टिंग सा और बड़ी डिफरेंट सी चीज है, एक वकास भाई ने भेजी है। बड़ी वही वकास भाई का कहना भी यही था, फात भाई एक डिफरेंट सी जरा एडिशन करते हैं। वो मतलब जाहिर है उनका अपना फार्म है यार, वो बड़े करीबी और बड़े पुराने मेरे दोस्त हैं। कहते हैं कि जी एक एडिशन करते हैं, तो इस पे भी जरा आप लोग देखें। अब आप लोग मुझे बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा है। इसकी एक और भी मादी है, लेकिन वो मेरे पास अभी आई नहीं है, वो भी इंशाल्लाह आनी है। वो भी इसी तरह मुश्किल से लेटी सी वकास भाई बता रहे थे कि बनी है, और बड़ी खूबसूरत बनी है। अब मुझे तो ये परिंदे बहुत ज्यादा पसंद आए हैं। अब मैं इनका सोच रहा था कि आगे इस पे क्या किया जाए। फिर मुझे एक आइडिया क्लिक हुआ है। आइडिया मेरा क्या है कि मेरे पास प्योर बर्मीज में सलेटी मादियाँ कुछ पड़ी हुई हैं, तो उनका मेरे माइंड में आ रहा था कि व्हाट इफ अगर हम बर्मीज को इनके साथ डालें, क्योंकि चालाक तो ये भी बहुत है और इनमें मजबूतियां और सख्तियां भी बहुत ज्यादा हैं, और मोरा भी कोई बहुत बड़ा नहीं है जो कि मतलब बर्मी के साथ ये बड़ी इजीली बर्ड ब्रीड कर सकता है। तो मेरा ये आइडिया है कि बर्मी के साथ डाल के आगे इनकी ब्रीड ली जाए, और आगे देखे जाए बच्चे किस तरह के बनते हैं, क्या वो अपना स्टाइल चेंज करते हैं, क्या चीज़ उनके अंदर डोमिनेंट रहती है। तो इसमें हमें मतलब कि एक एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो बाकी ये बर्ड आप लोगों को कैसा लगे और मेरा बर्मीज वाला आइडिया कैसा लगा है, ये भी बताएं। दूसरा ये भी हो सकता है कि इसमें हम एक बर्मी मादी लगा दें, इसके साथ एक कोई अच्छी सी पाकिस्तानी मादी लगा के देखा जाए। तो ये अब आप लोगों ने मुझे अपना रिकमेंडेशंस देनी है, जितने हमारे दोस्त हैं ब्रीडिंग के शौकीन हैं, खास तौर पे समी भाई आप और शाहब भाई आप दोनों ने तो मुझे लाजमी इस पे ना अपनी फीडबैक देनी है कि इस पे अब आगे हमें क्या करना चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए। क्योंकि मेरे जो शाहब भाई हैं ना, खास तौर पे वो, उनको भी एक्सपेरिमेंट्स डिफरेंट डिफरेंट करने का ना बड़ा मजा आता है, तो हम अक्सर डिफरेंट डिस्कशंस करते रहते हैं। तो ये आप लोग भी बताएं, इस पे मुशावरत करते हैं थोड़ी सी, और फिर इसको आगे ब्रीड में डालते हैं, इसके रिजल्ट्स लेते हैं। बाकी वकास भाई, दिल से खुशी हुई है यार, आपने इतनी मोहब्बत से इतने प्यार से परिंदे बड़े किए, तोहफा भेजा
मुझे, तो अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, हमेशा कामयाब करें। बहुत खुशी हुई है और बहुत ज़्यादा मुझे आपका तोहफ़ा पसंद आया है। बाकी जी इंशाल्लाह मज़े-मज़े की बेहतरीन किस्म की वीडियोज़ लेके मैं अपने भाइयों दोस्तों की खिदमत में हाज़िर होता रहूँगा। दुआ में मुझे याद रखिएगा। इस वीडियो को यहाँ पे करेंगे एंड। मैं हूँ आपका होस्ट फ़हद अमीर, मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।